जब कैरदोल पे 50,000 सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे ना, तब मैं एक नया गेमिंग चैनल खोलूंगा। अच्छा, याद से खोल लियो। तेरा फ्यूचर और मेरा प्रेजेंट डिपेंड करता है उस पर। अब ये एग्जाम की बकचोदी छोड़, सही चीज पे दिमाग लगा। खत्म हो गया। जरा सोच, कभी तू भी वही था, पर तुझ में थी वीरता, हाँ तू ही सही था। सब में चलती है आग जिसे अक्सर बुझने देते हैं हम।